हेलो बच्चों। हेलो। अरे आप कहाँ जा रहे हो ट्रक लेके? मैं घूमने जा रहा हूँ। आप घूमने जा रहे हो? हाँ। आपका ट्रक तो बहुत मस्त है। हाँ। चलो लेके चलते हैं आज घूमने। चलो चलते हैं आज। अरे आपके ट्रक का तो पहिया निकल गया। हाँ। ओ माय गॉड, ये तो खराब हो गया देखो। हाँ। अब क्या करोगे आप? इसको मैकेनिक के पास लेके जाएंगे। इसके मैकेनिक को पास लेके जाओगे? हाँ। अरे इसमें तो बहुत खर्चा आएगा अब। हाँ। चलो। अरे इसके इसके खींचने के लिए तो कुछ है ही नहीं। इसे खींचने के लिए नहीं है कुछ भी? हाँ। तो आप क्या करोगे? मैं आरसी कार लेने जाऊंगा। चलो कार लेने चले हैं पहले हम। हाँ। चलो इस ट्रक को उधर को खड़ा कर दो साइड में को। चलो कोई दुकान देखने चलते हैं, मिलती है नहीं हाँ। खिलौने की। अरे अरे यहाँ पर तो ये दुकान है। अरे वाह, कितनी मस्त दुकान है यहाँ पर। हाँ। वाह, इनके पास तो ट्रेन भी है। हाँ। ये देखो, इनके पास तो आरसी कार है। ये देखो, ये तो बहुत बड़ी है। हाँ। ये देखो थार भी है इनके पास तो, चीटो वाली। हाँ। आप क्या लोगे? मैं आरसी कार लूंगा। आरसी कार लोगे? हाँ। अरे ये वाला ट्रैक्टर ले लो, इससे देखते हैं खींच के एक हाँ। बार। हाँ। भैया ये ट्रैक्टर कितने का है? 100 रुपए का। 100 रुपये का है। हाँ। चलो ये वाला ट्रैक्टर दे दो, हम पैसे बाद में दे देंगे अभी। वाह, इनके पास तो घर भी है। हाँ। चलो ट्रैक्टर लेकर चलते हैं अपने उसे, ट्रक को खींचने इससे। चलो चलते हैं आज अपने ट्रक के पास, इससे खींच के देखते हैं। हाँ। अरे आ गया, चलो अपना ट्रक। चलो इसमें बांध लो पहले अब। इसके तो दोनों टायर खराब हो गए। हाँ। चलो इसे सही करवाने चलते हैं अब। हाँ। अरे ट्रैक्टर से तो खींच ही नहीं रहा ट्रक। ये ट्रैक्टर से नहीं खींच रहा। हाँ। अब क्या करोगे? अब नहीं कार लेने चलेंगे। अब कार लेने जाओगे आप? हाँ। अरे ये देखो, ये तो खींच ही नहीं रहा इससे, ट्रैक्टर से। हाँ। चलो इसे यहीं खड़ा कर दो आप, हाँ। खोल के इसे। चलो कार लेने चलते हैं अब। हाँ। चलो इसे ट्रैक्टर और इसे अपने ट्रक को यहीं खड़ा कर दें, है नहीं? हाँ। चलो अब दुकान पे चलते हैं देखने। हाँ। चलो ये वाली आरसी कार ले लें हम। हाँ। अरे भैया ये आरसी कार कितने की है? 600 रुपए की। 600 की है? हाँ। ये तो बहुत महंगी है। हाँ। चलो सही लगा लो, कितने रुपए लोगे आप? 500 दे दो। ले जाओ। अरे इसमें तो बैटरी भी गिरती है क्या? हाँ। ये बैटरी कितने की है? 50 रुपए की। 50 की है? हाँ। चलो ये वाली बैटरी और ले लो, और सेल भी ले लो उसके। ये तो बहुत बड़ा कार है, हाँ। यही खींच पाएगी अपने ट्रक को। हाँ। चलो इसमें बैटरी लगा लो पहले आप। अरे इसमें तो रबड़ वाले टायर हैं। हाँ। वाह बहुत मस्त है ये वाली कार तो। हाँ। इसका रिमोट बहुत मस्त है ये वाला। हाँ। चलो इसमें सेल घेर लो पहले आप। अरे वाह, इसमें तो लाइट भी जलती है। हाँ। चलो इसे लेके चलते हैं अब। हाँ। चलो अब इसे एक तरफ करके बांध लो इसे, हाँ। अपने ट्रक को इसमें, ट्रक को अपनी कार में। हाँ। चलो अब इसे सही करवाने चलते हैं। चलो और आगे करो बस। ये देखो दुकान आ गई यहाँ पर। हाँ। अरे भैया इसको सही कर दो ट्रक को, हमारे ट्रक का पहिया निकल गया। अच्छा। ये पहिया टूट गया। पहिया टूट गया इसका। अच्छा। ये हमारा ट्रक नहीं चल रहा, इसका पहिया खराब हो गया। ये वाले पहिए चेंज करोगे आप? हाँ।
अब चालू हो जाएगा अपना ट्रक। हाँ ये देखो पहिए तो अपने सही हो गए, ये वाला टायर और रह गया दूसरा वाला। हाँ अब सही चलेगा ये। हाँ। चलो इसे चला के देखो एक बार। कोई भी ये रह गया। अच्छा ये भी अंदर से खराब है इसका। हाँ ये टूट गया है क्या? हाँ चलो इसे सही कर दो। तो ये सही। सही हो गया। हाँ चलो इसको चला के देखो विष्णु आप। सही है अब। हाँ चलो तो भैया आपके कितने पैसे हो गए? 50 रुपए। 50 रुपए हो गए। हाँ चलो हम बाद में दे देंगे आपके 50 रुपए अभी। सही है। चलो पहले से घर लेके चलते हैं अपने ट्रक को। चलो सीधा लेकर चलो इसे अपने घर लेके चलते हैं आज सीधा। चलो अरे यही है आपका घर। हाँ चलो इसे यहीं खड़ा कर दो अपने ट्रक को अब। हाँ चलो अपना ट्रैक्टर लेने चलते हैं अब। हाँ चलो अपना ट्रैक्टर और उठा लो ये वाला। चलो इसे लेके चलो यार। अरे भैया का भी आरसी कार भी आ गई अपनी। चलो सभी लेने चलेंगे अभी। बस साइड से लगा दो इन दोनों को। बस बहुत बढ़िया, आ जाओ। चलो आरसी कार लेने चलते हैं। हाँ ये आपकी कर दी रह गई। कार रह गई हमारी। हाँ लाओ दे दो इसको। ले जाओ। चलो खिलौने वाले भैया की दुकान पे चलते हैं। अरे भैया आपके पैसे कितने हो गए? 650। लो ये लो अपने पैसे आप रख लो। चलो इसे लेके चलते हैं सीधा। बस यहीं खड़ी कर दो। हाँ बंद कर लो अपनी कार को। प्लीज़ वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना।